कभी सोचा है हम छींकते क्यों हैं? ये बस कॉन्सिडेंस नहीं है, ये बॉडी का डिफेंस सिस्टम है। जब नोज के अंदर कोई इरिटेशन होती है, जैसे डस्ट, पोलन या परफ्यूम, तो हमारी बॉडी उसे डेंजर समझ लेती है। फिर सिग्नल जाता है ब्रेन को और ब्रेन बोलता है निकालो इसे तुरंत। रिजल्ट, आप छींक मारते हो। इस प्रोसेस में लंग्स, चेस्ट और नोज मिलकर एक सुपर फास्ट एयर ब्लास्ट बनाते हैं जो 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से इरिटेंट्स को बाहर निकाल देता है। सो स्नीजिंग आपके लंग्स का एक सेफगार्ड सिस्टम है। तो अगली बार जब छींक आए, समझ जाओ बॉडी आपकी सेफ्टी कर रही है। So if you like this video, hit subscribe and like, and always remember, keep those neurons firing.